हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल मैथ विद मनोज। जहां पर मैं आपको सभी कम्पिटिटिव एग्जाम के लिए मैथ की प्रिपरेशन करवाता हूं और इसके साथ साथ आपके एग्जाम रिलेटेड अपडेट भी आप लोगों तक लेकर आता हूं। तो आज जो अपडेट है वो है एसएससी सीएचएसएल 2019 को लेकर। आज के दिन एसएससी सीएचएसएल 2019 के टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आना था और बहुत ही खुशखबरी है भाई आप लोगों के लिए कि वो रिजल्ट अभी अभी आ चुका है। तो जिन लोगों ने भी सी एच एस एल 2019 की टाइपिंग दी थी वो एसएससी की ऑफिशियल साइट पर जाकर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आपका टाइपिंग टेस्ट यानी कि स्किल टेस्ट पास हुआ है या नहीं। जिन भी बच्चों का स्किल टेस्ट पास हुआ है उनको बहुत बहुत बधाई, और जिन बच्चों का रह गया तो मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, वो नेक्स्ट ईयर के लिए अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं। और यदि आप लोग सी एच एस एल या फिर एसएससी सीजीएल सीपीओ के लिए मैथ की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि इस चैनल पर मैं आप लोगों को मैथ प्रिपरेशन के साथ साथ एग्ज़ाम की स्ट्रेटजी और पैटर्न भी बताता रहता हूं और उसके साथ साथ आपके एग्ज़ाम रिलेटेड अपडेट भी देता रहता हूं। तो जो भी नए बच्चे चैनल पर आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपना रिजल्ट जाकर चेकआउट ज़रूर करें।